ड्राए कफ बा सुखिला खास रोगर किसी घरोई उपचार ए सर्ट भिडियो रे जानि परिबे। सोइबा पूर्वरु हळदी एवं महू सहित गरम क्षीर नियंतु। यह एक प्राकृतिक एंटीबायोटिक भाव में काम करे। ता सहित दिन को 2 रु 3 थर हळदी पाउडर सह महू को मिक्स करी व्यवहार करंतु। यह सुखिला खास को ठीक करिवारे सहाय्य करथाय। पान महुरी को चाहा भाव में प्रस्तुत करी पियंतु। ता सहित अदा एवं महू को मिसाई एक प्राकृतिक कफ सिरप तैयारी करंतु। अदा को छोट छोट खंड करी ताको काटी दियंतु। तापरे यह को अल्प पानी रे गरम करंतु। हल्का गरम हेबा परे सेथिरे 1 चमच महू को मिक्स करि दियंतु एवं तापरे यहाकू छाणी दियंतु। एही पानी दिन को 2 रु 3 थर व्यवहार करंतु। चाहा किंबा गरम पानी रे 1 चमच दालचीनी पाउडर मिसाई पियंतु। एहा मध्य ड्राई कफ को ठीक करिवारे सहाय्य करे।